मेरे भाई, दुकान करना बड़ी बात नहीं है, दुकान संभालना बड़ी बात है। एक नई दुकान जमाने के लिए 3-4 साल लगातार मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात काम करना पड़ता है। घर तो बस नाम के लिए होता है, सुबह के नाश्ते से लेकर शाम के खाने तक दुकान पे ही बैठना पड़ता है। कभी कभी तो खाना और नाश्ता करने का भी टाइम नहीं होता है। इतनी सारी मेहनत करने के बाद तब जाके एक दुकान बनती है और जमती है, और लोगों को ये सब नहीं दिखता है। आजा समझोई मुझे तेरी फिक्र। मेरे भाई, दुकान करना बड़ी बात नहीं है, दुकान संभालना बड़ी बात है। एक नई दुकान जमाने के लिए 3-4 साल लगातार मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात